The valley's history turned on the night of the 19th of January 1990. There was curfew in Srinagar and reports of an imminent anti-Hindu attack. Local mosques began asking the pundits to leave their homes. In that one single night, thousands and thousands packed and left in what would be the beginning of a mass exodus. In this episode of The Dinner Table, I'm meeting Mr. Sanjay Kaur, a Kashmiri Hindu who fled his ancestral home with his parents and grandparents in 1990 after the community was targeted by some extremist groups in Kashmir. Today I'm meeting him to know what his family's journey has been since the exodus. Good evening. Good evening. Please come. How are you? Very fine. अरे वो बाउल में मैंने बोला है थे बिस्किटों का है। अरे वो अच्छे बिस्किट हैं कोको के। I got to know कि आपने खाना बनाया 14 दिन। बकवास खाना था, कुछ भी नहीं था वो। 14 दिन कब बनाया? हाँ बर्तन बर्तन किए, झाड़ू में बीमारी हो गई। तीन महीने से धो रहा हूँ। Yesterday was the first day, रात को मैंने बर्तन नहीं धोए हैं। ये कोई हवा नहीं कर दिया मिस्टर काव ने हाँ व्हाट यू एक्सपेक्ट अ कोविड पेशेंट विल डू ईच एंड एवरीथिंग एंड नोबडी इज एडजस्टेबल इन आवर हाउस नोबडी विल हैव ब्रेड फोर पीपल इन फोर डिफरेंट ब्रेकफास्ट लंच डिफरेंट लंच विल बी डिफरेंट डिनर विल बी डिफरेंट इवनिंग में 24 घंटे उसमें को भूख ही भूख लगी रहती है तो मतलब दिस इज नॉट लाइफ मतलब आई एम जस्ट प्रेइंग कि सब नॉर्मल हो जाए मैं भी अपनी जिंदगी जी लूँ जो भूल गए इतने टाइम से लाइफ हैज चेंज्ड It's not the same as it used to. How was your life like in your childhood? Childhood में तो it's same हर एक का होता है. कुछ no memories different. Like the fondest memories that you had. Yes, everybody's school memories are very good in the different format. College is different when you pick up cigarettes, you watch movies, bunking classes. That was a part of it. Then I got an admission into post-graduation statistics. I could study only for 1 year because of the migration and other things. During that period, I picked up this habit of writing for newspapers. I used to contribute for a paper called Greater Kashmir. So I used to write for papers just to impress upon girls. वो पढ़ेंगी तो थोड़ा impress हो जाएंगी कि भाई पढ़ा लिखा आदमी. That is how I joined journalism. I mean, how was everything in Valley? Because we don't know. See, Valley is a very cool place. जैसे चूहा कोई नदी में तैर रहा है तो पूरा वो जो ब्रिज होता था उसमें लोग 500 लोग देख रहे होते थे कि चूहा कैसे तैर रहा है सो रिलैक्स्ड लाइफ थी दैट वॉज अ टेम्पो ऑफ द वैली दैट वॉज अ फील सेंस जो होती थी उस समय वहाँ पर मोस्ट ऑफ द पीपल या तो जो मुस्लिम कम्युनिटी ज़्यादातर है वो बिजनेस में है कश्मीरी हिंदूज जो हैं वो आप देखोगे सब्जी नहीं बेचता है उसका अगर बिजनेस होगा तो डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेस होगा स्टेशनरी शॉप होगी मेडिकल शॉप होगा तो कश्मीरी हिंदूज में मोस्ट ऑफ द पीपल यू विल सी ये या तो इंजीनियर है या डॉक्टर है 90% मोस्ट ऑफ द हिंदूज में देखोगे कि कोई ग्रेजुएशन से कम दिखेगा नहीं आप ग्रेजुएशन विल बी द मिनिमम क्राइटेरिया वो था ही था एंड दैट इज हाउ इट दिस कम्युनिटी सर्वाइव बिकॉज ऑफ एजुकेशन अगर एजुकेशन नहीं होती तो ये कम्युनिटी सर्वाइव नहीं करती Your friends, do you remember any of them? I remember all of them. How come you know? I remember each and every friend of mine. I've got some Muslim friends. One is my childhood friend. He's in Dubai. So his name is Sajjad Shawl. Another friend I have, his name is Imtiaz. He's working with J&K Bank. I have another friend who used to do journalism with me in Greater Kashmir. His name is again Sajjad. And how was your house there? I mean, who all lived there at that time? In Srinagar, we had a downtown, hi bolenge hum log, part of downtown. It was called, the area was called Shalakadar. Hindu-dominated pockets the ye. Wahan pe we had a 3-4 story house. It was an old house.
But after migration, we sold it in 91-92 for 50,000 rupees. And how much was actual cost of it? कितना होगा उस समय में 4-5 lakh? They had a bungalow which may be worth now 5 crore rupees. They sold their bungalow for 5 lakh rupees in the posh colony. Just land का भी cost उसे कम होगा because nobody was there ना. Already the migration started. City है ना. अरे मैं तो बच्ची थी मुझे क्या पता ये तो बड़े थे. बचपन में कहाँ से पैसे का हिसाब करेंगे. So Kashmir was a very cool place. चले. Like I really want to know कोई ऐसी memories जो आपकी उस time की है जो आपको बहुत पसंद है. हम लोग यार मूवीज देखने जाते थे. जब हीरो मूवी आई थी तो हम लोग का मैं फर्स्ट शो देखने के चक्कर में हम लोग जाते थे. अब पैसे होते नहीं थे तो वहाँ लाइन एक ही थिएटर था जो कि बहुत ही अच्छा थिएटर, उसको ब्रॉडवे थिएटर बोलते थे. वो बड़ा डिसेंट सा थिएटर था जहाँ पे अच्छे लोग, दूर था लेकिन, बट इट वॉज़ इन द कैंटोनमेंट एरिया. सो वहाँ पे हम लोग क्या करते थे, लाइन में पहले खड़ा होकर जैसे टिकट ले ली उसको हम बेच देते थे ब्लैक में, और वो जो पैसे होते थे उससे फिर दूसरी टिकट खरीदते थे. How was the environment उस टाइम पर वहाँ पे, atmosphere? See, मैं आपको एक वहाँ एक चीज़ जो फीलिंग राइट फ्रॉम द बिगिनिंग थी, आज हम माने या ना माने, वहाँ अगर क्रिकेट मैच होता था तो उस दिन लगता था कि इंडिया पाकिस्तान हो रहा है. मोस्ट ऑफ द मेजॉरिटी विल चेयर फॉर पाकिस्तान, वी विल चेयर फॉर इंडिया. हम गावस्कर, वो इमरान खान, सो दैट वॉज लव. बट अदरवाइज जो एल्डरली पॉपुलेशन थी, जो वन ऑन वन कनेक्ट जो था उसमें जो ब्यूटी थी वो बहुत ही कॉर्डियल था. वहाँ पे एक बार जब जीएम शाह थे, वो जब चीफ मिनिस्टर थे मिड 80s में, वहाँ बहुत ज़्यादा कुछ दंगा वंगा हो गया था तो कर्फ्यू लगा था 2-3 महीने तक. मतलब जब कर्फ्यू लगा उस समय जो है, जो मेरी ग्रैंड मदर, क्योंकि शी वॉज़ अ एल्डरली लेडी, तो मुस्लिम्स यूज टू ब्रिंग अस वेजिटेबल्स एंड अदर थिंग्स. सो दैट टाइप ऑफ थिंग वॉज देयर. ये नहीं था कि जो एल्डरली में जो कनेक्ट था, दैट वाज ब्यूटी. मतलब वो उसमें कोई आप मुकाबला नहीं कर सकते. ये पूरी फैमिली, मतलब कौन-कौन थे आपके फैमिली में सब? उस समय ग्रैंड मदर थी, मदर थे, मेरी सिस्टर वाज बोर्न लेटर, मतलब वो तब होंगी, हाँ तब थी सिस्टर. फादर थे, फादर जनरली यूज्ड टू ट्रैवल, ही वाज विद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ही वाज ज्यादातर वो बाहर ही होते थे. मेरी बुआ थी, तो इट वाज मोर लाइक अ जॉइंट फैमिली. और शिवरात्रि वाज द बिगेस्ट फेस्टिवल. शिवरात्रि के दिन पूजा होती थी. शिवरात्रि के दिन ऐसा होता था जैसे आप होली पे घर जाते हो, शिवरात्रि के दिन जैसे आप कहीं बाहर भी रह रहे हो, शिवरात्रि की छुट्टी पे वो घर आते थे. अगर आप कोई बैंगलोर में है तो वो आते थे, जो भी है. तो खेलते थे हम लोग शिवरात्रि के दिन. शिवरात्रि के अगले दिन होती है एक फेस्टिवल होता है, सलाम बोलते हैं, उस बच्चों को पैसे देते हैं. उस शिवरात्रि के दिन पंडित जी आते थे, अब पूजा करते थे. A good life. It was a cool life. It was a cool life. So, like, when was the first time when you realized you had this sense of fear? See, there was always this sense of insecurity there. Let's be very honest. वो अंदर से था. लेकिन one on one जहाँ families के साथ आप करेंगे, it's amazing relationship. वो तब भी थे और आज भी है. How did things start changing? ये तो element गुस्सा ये 86-87 में. वहाँ मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट बना एक, मैंने आपको बताया था शायद, मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट बना. उन्होंने इलेक्शन लड़ा, उन्होंने जब इलेक्शन लड़ा उसमें यंगस्टर्स भी थे, इंजीनियर्स थे, वो ये उनको रिगिंग से, रिगिंग हुई ज़बरदस्त लार्ज स्केल, उनको वो हार गए. तो उसके बाद दे थॉट कि यार हमने तो वोट इसको डाला, जीता कोई और, नेशनल कॉन्फ्रेंस जीता, तो दे टुक टू गन्स. That is how militancy started. Initially blast होने लगे, that was the first indicator. फिर killings होने लगे. For instance, मेरे cousin brother है, मामा का लड़का, उसका जो मामा है, he was a telecom engineer. He was killed in broad daylight, हमारे घर से hardly 300 meter दूर सड़क पे. और सप्रू उनका नाम है, उस पर उन्होंने नोट लगाया कि अगर इसको किसी ने उठाया तो वील किल दैट पर्सन. वन डे आई हैड गॉन टू मीट अ फ्रेंड ऑफ माइंड, उसका नाम था इम्तियाज, वेरी नियर बाय टू माई हाउस.
तो बाहर पता लगा कि बाहर जो मेन रोड है वहाँ पे वो पथराव हो रहा था। तो आफ्टर सम टाइम मैंने कहा घर में परेशान हो गए होंगे, तो मैं फेरन पहन के था, मेरे को अंदर से फेरन पहन के गर्मी हो रही थी, जो स्वेटर है मैंने निकाल के अंदर फेरन के ऐसे बांधा और फेरन पहन लिया। अब जब निकल रहे थे तो वहाँ पे CRPF और लोकल पुलिस वहाँ पे उस पिकेट पे खड़ी हुई थी, तो दे सेड कि फेरन उठाओ, उनको लगा कि कोई बॉम्ब वॉम्ब लेके तो नहीं आ रहा है। दूसरी वहाँ से दूर उधर की वो जो एरिया वहाँ से पत्थर आ रहे थे, खट खट करके पत्थर, मेरी हालत खराब। तो मैंने फेरन जैसे वो किसी ने बोला अरे पेट्रोल बॉम्ब है, उसको लगा कि इसने बांध के रखा है कुछ, जो स्वेटर मैंने ऐसे बांधा था अंदर से तो वो मेरी पिटाई कर दी। अब वहाँ सडनली जो SHO या कोई एरिया था वो मेरे दोस्त का फादर था, उसने मुझसे पूछा नाम क्या है, मैंने कहा संजय कहो, अच्छा छोड़ो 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 छोड़ो, मैं चला गया। अब मैं रोते रोते बिलखते घर पहुँचा, अभी मुझे पता नहीं है मुझे हुआ क्या है, और मैं रो रहा था, मेरी ग्रैंड मदर ने कहा थोड़ा सा सो जाओ ऐसे मतलब, तो वो जो पिल्लो रखा, जब मैंने पिल्लो पर सर रखा, मैं जब पिल्लो को देखा मैं तब तक ठीक हूँ, पेन हो रहा है मुझे, इधर उधर हाथ वाथ तोड़ दिया उन्होंने एक साथ जब डंडे बरसाए, तो मैं देखा पिल्लू पूरा ब्लड से भरा हुआ, मेरे सर टूट गया था, तो पूरा मोहल्ला जमा हो गया वहाँ, एंटायर मुस्लिम फैमिलीज वर देयर एंड दे टुक मी टू हॉस्पिटल, आई वाज इन हॉस्पिटल फॉर सम डेज। सो वो मेरी एक जो एक्सपीरियंस है वो मैं कभी भूलूंगा नहीं। देयर वर एन नंबर ऑफ थिंग्स विच जिस दिन माई फादर हैड बीन ट्रांसफर्ड टू दिल्ली, ही वॉज विद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, तो वो दिल्ली में थे, तो मैं एक दिन डिसाइड किया कि मैं चलता हूँ अपने डैड से मिलने, दिल्ली आ जाता हूँ। तो मैंने क्या किया, अपनी सर्टिफिकेट्स वगैरह सारे और कपड़े वपड़े जो मेरे अच्छे थे वो मैंने पैक वैक करके, तो जब मैं रास्ते जो हमारा मेन मार्केट था जहाँ पे सब्ज़ी लेने के लिए सवेरे निकलती थी औरतें लेती थी, नहीं लगती मार्केट सवेरे अर्ली मार्केट, उस मार्केट में मैंने देखा सब शांत, वहाँ देखा ब्लड पड़ा हुआ सड़कों पर। तो क्या उस दिन पहला ब्लास्ट उस एरिया में हुआ था जहाँ पे कई लेडीज एंड जो सब्जी वब्जी ले रही थी वो इंजर्ड हो गई थी, वो अब मेरे तो हालत ख़राब, मेरे हार्ट बीट। अब इससे पहले कि मैं वापस घर चला जाऊँ मैंने कहा नहीं मैं भाग ही जाता हूँ, वो घर पे मेरे दादी, मेरी सिस्टर और मेरी मदर थी बस। मैं जम्मू पहुँचा शाम को, वहाँ चुपचाप अपने मामा के यहाँ पे, मेरे मामा रहते थे उनके वहाँ। सवेरे जब मैंने मॉर्निंग में अखबार पढ़ा तो वहाँ पे मैंने देखा कि उसी दिन शायद लाल चौक में मेजर फायरिंग हुई थी, 52 पीपल वर किल्ड, विच बिकेम द बेसिक पॉइंट जहाँ से कि माइग्रेशन शुरू हुआ। वो 90 का ही रहा होगा, जनवरी 90 में, क्योंकि फरवरी में, जनवरी फरवरी का ही होगा, समथिंग लाइक दैट। मैं वहाँ से भाग के, मैंने कहा कि इससे पहले मेरे डैड मुझे डांटे कि तुम वहाँ से क्यों निकला, मैं दिल्ली की ओर आ गया। बाय द टाइम आई रीच दिल्ली माई फादर मस्ट हैव ऑल्सो रेड द सेम थिंग, ही वेंट बैक टू, ही हैड गॉन टू श्रीनगर, बिकॉज वहाँ पे हालात बहुत ख़राब हो गए उन्हीं दिनों, क्योंकि मुझे मदर वगैरह बताती हैं कि रात को एक दिन क्या हुआ, उन्हीं दिनों में जुलूस निकला बहुत बड़ा जिसमें 1-1.5 लाख लोग थे कहते हैं, मैं नहीं था वहाँ, मेरे घर वालों ने, और गन्स लेके सब लोग थे, फायरिंग कर रहे थे हवा में, देवर सिंह की कश्मीरी पंडितों अपने कह रहे हैं, मतलब मैं नहीं था वहाँ पे, अपनी जो लोकल मॉस्क थी वहाँ से ब्लेयरिंग शुरू हो गई, आने लगे कि आप लोग छोड़ दो, समथिंग लाइक दैट, और अपनी औरतों को यहीं रखो, और उसी दिन से जो है नेक्स्ट मॉर्निंग से लोग वहाँ से भागना शुरू हो गए। दिस इज़ हाउ इट स्टार्ट, वेपन्स वर ब्रैंडिश्ड ओपनली ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ श्रीनगर विच लेड टू द माइग्रेशन ऑफ कश्मीरी पंडित। माई फादर दे गॉट स्टक देयर, दे कुडंट मूव आउट, और वन डे व्हाट दे डिड, उन्होंने सवेरे सवेरे कोई एम्बुलेंस वगैरह कुछ समथिंग लाइक बुलाई, माई मदर ने अपनी गोल्ड जो है जेब में लेके, एक्सेप्ट फॉर गोल्ड नथिंग एल्स, दे लेफ्ट द हाउस, दे थॉट कि 15-20 दिन के बाद जब ठीक हो जाएगा वापस, और दे लेफ्ट कश्मीर विदाउट रियलाइजिंग वी विल नेवर गो बैक टू द वैली। दैट वॉज द लास्ट डे माई ग्रैंड मदर मदर, और उन्होंने जब रास्ते में लोगों ने पूछा कहाँ जा रहे हो, देसठ कि हमारा बेटा अस्पताल में है तो हम उसको देखने जा रहे हैं, तो वैसे करके वो वहाँ से निकल।
अगर उस समय कम्युनिटी नेटवर्क इतना स्ट्रांग होता, अगर वो बोलते लोगों को जो वहाँ पे थे, जैसे वहाँ कॉर्डियल एटमॉस्फेयर था बिटवीन द टू कम्युनिटीज एल्डर्स, वो मनवाते उनको, कहते कि भाई मत निकलो, तो हो सकता है माइग्रेशन नहीं होती। आई हैड नेवर एवर इमेजिन दैट वी विल नेवर गो बैक टू द वैली। नो कश्मीरी पंडित हैड दिस फीलिंग थी ही विल वोंट बी एबल टू रिटर्न। हैड दिस फीलिंग गॉन, हैड दे रियलाइज्ड द डेंसिटी इंटेंसिटी ऑफ दिस जो वहाँ हो रहा था, दे वुड हैव नेवर लेफ्ट। ये मेरे फादर हैं, मेरी मदर है, शी डाइड इन 2003। ये मेरी सास है, इनकी मदर। ये मेरे दो बच्चे हैं। हम जब आए थे यहाँ, दो रूम का फ्लैट पुष्प विहार में हमको मिला था। अब जैसे हमने घर में फैन लाया, पंखा लाया, टेबल फैन, तो मेरी मदर और ग्रैंड मदर फिर रोने लग जाए हमारे घर में है। प्रेस लाया वो हमारे घर में है। अब जब भी कोई चीज़ हम लोग लाए दिल्ली में, तो घर में मातम सा होता था, खुशी नहीं होती, बिकॉज दे वुड से हमारे घर पे है। एक अच्छी चीज़ लाने के जब भी कोई परचेज होती थी, वो भी हमारे लिए ट्रॉमा बन जाता था। और देन मदर का, ग्रैंड मदर का जो है फिर लैंग्वेज प्रॉब्लम। अब वो बाहर जैसे बात करती थी दुकान वाले से, वो कश्मीरी में बात करती थी, वो माता जी करके हिंदी में बोलते। अब यहाँ मंदिर कहाँ जाए, वो खो जाती वो कल्चरल। अब सब्जियाँ हमारी कश्मीर में जो हम हाक खाते हैं, साग जिसे बोलते हो, हम गांठ गोभी खाते हैं, वो यहाँ लग्जरी है। तो ये बिल्कुल मिसमैच हो गया। एक तो गर्मी, वी आर यूज्ड टू सर्दी। योर ग्रैंडमदर, शी वांटेड टू गो बैक। एवरीवन वांटेड टू गो बैक। एवरीवन। डिड शी फाइंड अ क्लोजर? या शी डिडंट फाइंड अ क्लोजर, दैट्स व्हाई इट वाज सो अनसेटलिंग। क्लोजर इन द सेंस, क्योंकि उन्हें ये उम्मीद थी कि वो शायद वापस चले जाए वहाँ पर, लेकिन वो जा नहीं पाई। They had given up. वो सेटल, वो होप चली गई थी। उनके लिए कैसा था, आपके ग्रैंडमदर और पेरेंट्स के लिए? It was a trauma sort of a thing. They were living, they kept it to themselves so that it should not affect their children. They were in constant denial इसमें, मोल्ड में। कश्मीर was a very peaceful जगह। It was a very peace loving प्लेस। सडनली वो पीस लविंग प्लेस एक हेल बन गया। मतलब जो पैराडाइज जिसे एक्चुअल में बोलते हैं, वो ब्लड, वहाँ पे ब्लड बात हो गया कि दे वेयर नेवर एक्सपेक्टेड कि हम अपने घर से निकल जाएंगे। I was 15 when I left Kashmir. During I just remember the date, January 17, 1990. Initially, I thought maybe just 1 or 2 months, then we'll come back. But that day never came. And I have seen many, many relatives. They lost memories because of extreme shock. Extreme. एक होता ना कोई वो psychological effect होता कि वो 20 years का भूल जाएंगे और वो phase. It happened. I have seen many of relatives. इट वॉज एक्सट्रीम। आई टेल यू फॉर एग्जाम्पल कि जैसे आप किसी गाँव में जाओगे, कश्मीर का गाँव, एंड दे आर डूइंग केसर वाली खेती, एंड यू नो केसर के करोज में होते हैं, एंड लुक एट द प्लाइट ऑफ दोज पीपल। गाँव का घर, केसर के खेत, वो छोड़ के दे वेर लिविंग इन अ माइग्रेंट कैम्प। टेंट में स्नेक बाइट हुआ, वहाँ पे सन स्ट्रोक से देर मैनी पीपल डाइड। जम्मू वाले पीपल देर डोगरास, एंड इट वॉज अ बिग प्रोटेस्ट कि नहीं कश्मीरियों को निकाल दो। सी irony of this, it's a state, like common state, J&K, India ke log hai, but they're saying ki nahi, Kashmiris ko nikal do, sabko wapas jayenge. Kahan jayenge Kashmiri? Wahan Muslim nikalenge, yahan Hindu Dogri nikalenge. To bhi ek Kashmiri aisa hai, hum log ki adjust ho gaye kahin. Jo 500-600 ke houses the na, unko 2000-3000 mein rent out hote the. Itna total misuse Kashmiri migrants ka tab hua. Itna zyada. And I have seen many, many relatives and friends, so jinka pura house naya construct tha. Seriously, I swear, it's a very hurting story. Ye movies banane wale to bol dete, humne to live dekha hai. They were not able to
वो गृह प्रवेश हो जाता, नहीं देख पाए, सारी लाइफ भर की पूंजी लगा दी, पैसा बनाया, घर बनाया और नहीं देख पाए, माइग्रेशन हो गया ना, छोड़ दिया सब कुछ। तो इसके अंदर क्या क्या है रोगन जोश जो आपने कश्मीरी? लाल मिर्ची, नमक, वाइट पाउडर जो सौंठ होता है, अदरक का पीसा एंड सौंफ, दैट्स इट। थिक ग्रेवी होगी यूजिंग लॉट ऑफ सौंफ, सौंफ पाउडर मेक्स योर ग्रेवी थिकर, दैट्स द इट। हाँ, सब मेरे लिए पनीर बना है, सब कुछ है, पनीर है, मिक्स है, राजमा है, दाल। हमें बाद में पता चला कि टीम इज नॉन वेजिटेरियन, सो उनके लिए स्पेशली रोगन जोश बनाया गया है, कश्मीरी रोगन जोश। Like you guys shifted here, Delhi में आने के बाद, so I mean, do you wish to go back? या आपकी family में कोई जाना चाहता था? और we wish to go back, but what we'll do there? बच्चे पढ़ रहे हैं, मैं नौकरी कर रहा हूँ, तो करेंगे क्या? First thing is survival. Once you're settled outside, you are disconnected there. But we miss Kashmir. Whenever you see on television, you see a movie, you hear a song, so it brings back those memories jahan pe hum log rahe hain. We have a fractured past. Now we are trying to piece together those instances. For instance, any koi situation jahan pe Kashmir ka gana chal raha hai, so again it takes us back to those memories, those days. So whenever there is a link, even if there is a bomb blast, we recall when we are there, kaise bomb blast hua the. When there is a procession, वहाँ पे slogan shouting, हम कहते हैं तब कैसे procession होता था. When was the like first time when you made peace with it that you won't be able to go back? I made peace with that thing right from day one. The same was with your family. Did they accept that they won't be able to go back? See, our elders, like our parents, grandparents, उनके लिए सबसे ज़्यादा ट्रॉमेटिक हुआ है. बहुत से बूढ़े बुजुर्ग जो है बेचारे ये कहने पे मर गए कि एक बार कश्मीर चले. कश्मीर क्यों जाते? ठंडा पानी, ठंडी बर्फ, अच्छा कूल, अच्छे अच्छे वो सब्जियाँ. वहाँ जब मैरिजेस होती थी तो पूरी प्रिपरेशन में पूरा मोहल्ला इन्वॉल्व हो जाता था. यस, वहाँ के मतलब जितने भी लोग हैं सब लोगों के अंदर, क्योंकि शिफ्ट हो गए, एकदम से आना पड़ा, वापस जाने की लगा जा पाएंगे लेकिन नहीं जा पाए, सो एक अनसेटलिंग फीलिंग है. यू हैव बीन अपरूटेड, आपको उखाड़ फेंक के बाहर कर दिया, आप अपनी मर्जी से नहीं निकले. इफ यू वर टू डिस्क्राइब वो अनसेटलिंग फीलिंग, व्हाट वुड इट बी लाइक फॉर अस? सी, देयर आर नो वर्ड्स टू डिस्क्राइब समथिंग. हम लोग वी लूज, हम लोग बहुत खो जाते हैं. वो एक स्वीट मेमोरी है, एक जर्नी है, तो हम उसको स्वीटनेस के साथ ही एंड करते हैं. उसको अगर उसमें बिटरनेस ऐड करे तो वो बिटरनेस और बढ़ती जाएगी. सो हम लोग उसको स्वीट एनेक्डोट, जैसे मेरा फ्रेंड आ रहा है, उसके साथ बातें की, गप्पे की. वी इफ़ यू टॉक अबाउट कश्मीर इज़ फुल ऑफ पेन. आपका मन हर समय घर पर, आप भी जब यहाँ काम कर रही हैं, आपको कितने भी खुश हो लेकिन आपको घर की याद तो आती होगी, मम्मी के खाने की याद आती होगी. वैसे हमको भी याद आती है, हम लोग वहाँ की सब्जियाँ खाते, ठंडी ठंडी हवा पीते, बर्फ़ देखते. बच्चों को मैं ले जाता निषाद गार्डन, शालीमार गार्डन, वहाँ पे चश्मा शाही, इतने मंदिर हैं वहाँ पे, कौन सा हमारा तुलमुला खीर भवानी टेम्पल, जीटीएल टेम्पल, हरी पर्वत ले जाता. खीर भवानी जो टेम्पल है उसमें पौंड के बीच में देवी का है, वो पौंड का कहते हैं, जैसे जैसे जिस कलर चेंज होता है वैसे वैसे, अगर पौंड का कलर ब्लैक है दैट मीन्स कोई मुसीबत पूरे कश्मीर पे आने वाली है. ग्रीन है, ब्लू है, दैट मीन्स समथिंग इज हैप्पी, हैप्पी इज हैपनिंग. सो ये हमारी आस्था, खीर भवानी वी कंसिडर वेरी पायस, और लॉर्ड शिवा को हम सबसे ज़्यादा मानते हैं. अब कश्मीरियों में एक और चीज़ होता था, 80% लोग नॉनवेज बनाते थे शिवरात्रि के दिन. अब जब हम लोग यहाँ आए, यहाँ लोगों ने देखा, बगल वाला जो है वेजिटेरियन है, उसने कहा शिवरात्रि के दिन भगवान शिव को मटन चढ़ा रहे हैं,
तो हम लोग कहा यार ये केजरीवाल गड़बड़ हो गई, तो फिर हम लोग ने कल्चर ही बदल दिया। नॉनवेज हमको लगाना ही था शिव शंकर भगवान को, वो हमने रूल आउट ही कर दिया, तो हम लोग फॉर्मेलिटी के लिए कर रहे हैं हम शिवरात्रि। Who do you blame for politicians? जो हुआ उसे politicians, because politicians are to be blamed for the plight of what Kashmir is going through. Dirty politics, they are playing politics at the cost of the lives of the people of Kashmir, J&K. Politicians don't belong to anyone. Let's be very honest. They look after their own interests. Strength क्या है वहाँ के लोगों में जो शायद यहाँ के लोगों ने उतना नहीं? वहाँ के लोग by and large they are very humane people. Humility है वहाँ पे, शर्म है। अगर कश्मीरी वहीं रहते हिंदू, तो जिस positions पे वो आज है, जितना उसका grow किया है, वो उतना वहाँ नहीं करते। नहीं करते। इसमें जो है डिसएडवांटेज में भी जो अपॉर्चुनिटीज मिली उनको, ब्लेसिंग एक सेक्शन को, कुछ लोग तो बहुत सफर किए नो डाउट, अभी तक बेचारे नहीं उठ पा रहे, लेकिन ब्लेसिंग इन डिसगाइज भी हुआ बहुत। वी हैव नॉट गॉन थ्रू दैट पेन, वी आर अ डिफरेंट जनरेशन, बट आवर जनरेशन हैज सीन द पेन ऑफ माइग्रेशन ऑफ कश्मीर, सो वी आर लाइव विटनेसेस टू द पेन विच वी हैव अंडरगॉन, विच वी आर अंडरगोइंग, द सफरिंग्स जो हमको देख रहे हैं उसको हम बता सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे को वो सफरिंग नहीं है, बिकॉज जो मैं कमा रहा हूँ वो खा रहे हैं, आप समझे, वो दे आर नॉट गोइंग द पेन विच वी आर नॉट गोइंग द अंडर गोइंग द पेन विच अवर पेरेंट्स हैव गॉन, और वो उतनी पेन उनको नहीं हुई जितनी उनकी पेरेंट, जितना हमारा दादा दादी को हुई है, नाना नानी को हुई। सो डिग्री ऑफ पेन जो है डिक्रीज होता जाएगा जैसे जैसे जनरेशन बढ़ती जाएंगी।